अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक MP3 जिसका आवाज़ भी ना आ रहा हो और चारे सिर्फ लाइट दिखाई दे रहा हो जबकि बैटरी स्टोर ना कर रहा हो, तो उसका मसला क्या होता है कि ये इसमें जो कनेक्शन होते हैं ना, ये चार्जिंग वाला और ये होता है लाइट वाला जो स्पीकर के नीचे लगी होती है। इसके बाद ये बैटरी वाला कनेक्शन है, इसके बाद ये स्पीकर वाला कनेक्शन होता है बटन के साथ। तो इसका मसला क्या होता है कि USB ना हमारा कभी कभी टूट जाता है और इसके करंट बिल्कुल डैमेज हो जाते हैं। ये वाला करंट और ये वाला करंट डैमेज हो जाता है, ये वाला। तो इस वजह से ये फिर करंट पास नहीं होता बैटरी को, तो इस वजह से ये आवाज़ बिल्कुल नहीं देता। तो इसके लिए ये जो ग्राउंड है, ये ग्राउंड यहाँ पर कट हो जाता है। ये वाला ग्राउंड नहीं, ये वाला ग्राउंड कट हो जाता है, तो इस वजह से इसमें करंट पास नहीं हो रहा था और वो मैं चालू नहीं हो रहा था। तो मैंने यहाँ पे डायरेक्ट एक तार जंपर कर दिया, इधर से एक तार जंपर कर दिया। USB के कनेक्शन ओके हैं और अब ये बिल्कुल आवाज़ भी देगा और चलेगा भी और बैटरी स्टोर भी करेगा। हाँ देखो, अब ये बिल्कुल आवाज़ भी दे रहा है और चल भी रहा है। तो इस तरह से आपने अपना MP3 का कोई भी कनेक्शन बना लेना है। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।